हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। दोस्तों, अगर आप टॉयज़ वगैरह में डील करते हैं और आपका इससे बिजनेस है, रिलेटेड बिजनेस है टॉयज़ से, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अच्छी होने वाली है। इसमें जितने भी बच्चों के टॉयज़ होते हैं, टॉय व्हीकल्स जिसे आप कह सकते हैं, वो सारे इस वीडियो में मैंने दिखाए हैं, जो कि मैंने लास्ट टाइम राइड एशिया में कवर किया था। इस साल भी ये राइड एशिया जुलाई में दोबारा से स्टार्ट होगा और मैंने 2 कंपनी के टॉय इसमें कवर किए हैं, जिसमें सारे बच्चों के बाइक्स, गाड़ी, रिमोट कंट्रोल कार, जीप, छोटी छोटी बाइक्स, वो सारे इसमें कवर है। पूरी वीडियो को देखिए, आपको काफ़ी अच्छी लगेगा। अगर आपको आइटम पसंद है तो कंपनियों के नाम दोनों मैंने स्टार्टिंग में दे रखे हैं, आप उनके साथ उनकी वेबसाइट पर जाकर भी डील देख सकते हैं, प्राइस वगैरह सब आप उनसे ले सकते हैं।